सो हे गाइस, नमस्ते, सत श्री अकाल, कैसे तो कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। यस, देख पा रहे हैं जो बनाना हैपनिंग चैम्बर है, ये ब्लू स्टार कंपनी का लगा हुआ है। ये आप देख पा रहे हैं, ये दो चैम्बर हैं, दो रूम बने हुए हैं यहाँ पर। ये 10 बाई 12 के रूम है। इसमें 300 समथिंग कैरेट आ जाते हैं, इसमें 300 के समथिंग में कैरेट आ जाएंगे। ये जो मशीन लगी है 2 टन की मशीन है, ब्लू स्टार की मशीन है। अगर आप चाहते हैं कि आपको लगवाना है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में नंबर मिल जाएगा और जाके मेरे अकाउंट पे चेक करिए, वहाँ पर कांटेक्ट मिल जाएगा, वीडियोस में भी मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। थैंक यू सो मच। और हाँ, जो लोग नए, सब्सक्राइब ज़रूर करें।